आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ वो वाला दूध या वो रेसिपी जिसको पीने से जिन लोगों को रेशे की तकलीफ़ होती है वो बिल्कुल ठीक हो जाते हैं और बिल्कुल फिट फाट हो जाते हैं, या जिनका नज़ला वगैरह जिनको लगा हो वो बहुत जल्दी उनका रेशा रुक जाता है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है वो होती है दूध, देसी अंडे, चीनी और इलायची। आइए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपना दूध सॉस पैन में डालेंगे। दूध के नीचे आग जलाएंगे। इसमें हम अपनी इलायचियाँ ऐड करेंगे। शुगर ऐड करेंगे। शुगर डालने के बाद इसके गर्म होने का वेट करेंगे। उतनी देर में हम अपने अंडे तोड़ लेंगे। ये हमने अपने अंडे तोड़ लिए हैं। हमारे दूध को बॉयल आने लगे हैं। के उबाल आने का वेट करेंगे। देने से इसमें से अंडे की स्मेल कम हो जाएगी और फील नहीं होगी पीने में। जग में इसको एग्स को डालकर बीट कर लेंगे। दूध यहाँ पर बॉयल हो रहा है, अच्छे से बॉयल हो रहा है। इसके बॉयल आने के बाद हम इसकी आग बंद कर देंगे और गरम गरम इसके अंदर इसको अच्छे से बीट करेंगे ताकि हमारा अंडा अच्छी तरह से पक जाए। अब इसके नीचे हम हल्की सी आग जला देंगे। ये पीने में बहुत यम्मी और टेस्टी होता है। और इसको विस्क करना हम रोकेंगे नहीं, इसको बीट करते रहेंगे।
ये हमारा रेशे के लिए दूध तैयार है। सर्दी का तोड़ है, इसको पिएं और अपनी सेहत बनाएं। और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए और मेरा दूध की रेसिपी पसंद आए तो इस चैनल को लाइक, कमेंट, शेयर सब करें। और तब तक के लिए बहुत जल्द अगली रेसिपी के साथ आएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।